नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से मेरे चैनल टेक्निकल तपेश में। दोस्तों आज की इस वीडियो में जैसे आपने थंबनेल देखा होगा कि मैं किस रिलेटेड वीडियो बना रहा हूं। दोस्तों ये एमआई का 32 इंच का एक एलईडी टीवी है जिसका मॉडल नंबर आपको मैं यहां से दिखाता हूं, यहां से L32M5A1। ठीक है दोस्तों, इसी में हमारा 40 इंच का सेट भी आता है, 43 भी आता है, 55 भी आता है। ठीक है, उसमें जो आईसी होता है हमारा साउंड आईसी। ठीक है दोस्तों, मैं बता दूं इस टीवी में दोस्तों हमारा साउंड नहीं आ रहा है, डिस्प्ले एकदम ओके बन रहा है, पिक्चर को वगैरह सब ओके, साउंड नहीं आ रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम साउंड का प्रॉब्लम को इस एमआई के सेट में कैसे ठीक करेंगे, या 42 हो या हमारा 32 हो या हमारा 55 हो या 43 हो। ठीक है, तो दोस्तों मेरे साथ आप बने रहिए। दोस्तों मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, यहाँ से इधर देखेंगे, इधर लाएंगे थोड़ा, हाँ यहाँ पर दोस्तों देखेंगे इसका मैं साउंड आईसी को निकाल लिया हूँ। ये दोस्तों ये साउंड आईसी ख़राब था, मैं आपको अभी दिखाता हूँ कौन सा लगा हुआ था। यहाँ पर थोड़ा ऊपर करेंगे, मैं थोड़ा मैग्नीफायर ग्लास से आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि दोस्तों आपको नंबर पता चलेगा। यहाँ से थोड़ा सा दिखाएंगे तो एक सेकेंड, मैं थोड़ा सा आपको नहीं दिख रहा होगा, ESMT का एक आईसी है ये दोस्तों। एक्चुअल में ये आईसी हमारा ख़राब था, मुझे ये आईसी दोस्तों मार्केट में कहीं नहीं मिला है। ठीक है, कहीं नहीं मिल पाया, तो मैं क्या किया दोस्तों, एक स्क्रैप बोर्ड से ये वाला आईसी जो आपको दिख रहा है, ये दोस्तों थोड़ा सा दूसरा आईसी है, इक्विवेलेंट आईसी है, थोड़ा अलग है, थोड़ा मतलब कुछ इसका मिलता जुलता था। तो मैंने दोस्तों इसको ट्राई किया और इसमें लगाया, तो दोस्तों कोई रिज़ल्ट नहीं आया, सेम हमारा वही था, कोई हमारा चेंजेस नहीं आया। तो उसके बाद दोस्तों मैंने क्या किया है, ये वाला, क्योंकि दोस्तों सभी टेक्नीशियन भाई को मैं ये बताने के लिए वीडियो को बना रहा हूँ। दोस्तों ओरिजिनल आईसी आपको नहीं मिलेगा, तो आप इस मॉड्यूल को कैसे आप एलईडी टीवी यानी एमआई के सेट में आप इसको लगा के एकदम साउंड प्रॉपर सुन सकते हो, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। तो मेरे साथ आप वीडियो में बने रहिए। ठीक है, तो आइए दोस्तों मैं इसको फटाफट से थोड़ा इसका कनेक्शन करता हूँ और उसके बाद मैं आगे का आपको डिटेल बताऊँगा। ठीक है, हाँ दोस्तों ये एल आउट आपको जो दिख रहा है लेफ्ट और राइट, ये दोस्तों स्पीकर का वायर मैंने इसको कनेक्ट किया यहाँ से दोस्तों, आप देखेंगे सिंपली। ठीक है, और उसके बाद दोस्तों जो मेन हमारा जो काम है, यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं एक आर लिखा हुआ है, ये उसके बाद ग्राउंड और उसके बाद लेफ्ट, यानी कि दोस्तों लेफ्ट और राइट हमारा सिग्नल, ये दोनों दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारे इस मॉड्यूल को लगाने के लिए। ठीक है दोस्तों, ये दोनों वायर अगर आप कनेक्शन नहीं करेंगे तो आपका साउंड नहीं आएगा। एक हमारा लेफ्ट के लिए होता है, एक राइट के लिए होता है। अब ये एमआई के सेट में हम कैसे इसको लगाएंगे, ठीक है, इसको कैसे लगाएंगे दोस्तों, तो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों ये साउंड आईसी से हम डेटा शीट इसको निकाल के लगा सकते हैं। ठीक है, लेकिन उतना आपको करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर लाएंगे थोड़ा सा ये वाला, हाँ दोस्तों यहाँ पर एक जैक बना हुआ है जो कि हमारा जो अलग से एक्सटर्नल लगाने वाला है, इसके थ्रू मैं दोस्तों इसको कनेक्शन करूँगा, क्योंकि दोस्तों ये वाला बोर्ड हमारा ये साउंड आईसी में, मतलब दोस्तों ये जो हमारा मेन चिप होता है दोस्तों, ये जो है हमारा लेफ्ट राइट का सिग्नल हमारा साउंड आईसी को भेजता है यहाँ ये वाले पास। ठीक है, वही सेम सिग्नल दोस्तों ये जो आईसी है वो हमारे ये एक्सटर्नल जो डिवाइस है साउंड का, वो यहाँ भी भेजते हैं। तो दोस्तों यहाँ ढूंढने में आपको तकलीफ हो रहा है, यानी परेशानी हो रहा है, तो दोस्तों आप डायरेक्ट ज़्यादा माथापच्ची ना करें, आप डायरेक्ट यहाँ पर कनेक्शन करेंगे। आप कैसे कनेक्शन करना है मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों देखेंगे हमारा ये जो दो पॉइंट आपको दिख रहे हैं, आप दोस्तों इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ये एमआई के सेट में बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है दोस्तों, आप इसको ज़रूर देखिएगा। ये दो जो पॉइंट दिख रहा है दोस्तों, ये दो पॉइंट को दोस्तों मैं सिंपली यहाँ से इसको कनेक्शन कर दूँगा। ठीक है, मैं कनेक्शन करता हूँ दोस्तों, यहाँ से आप देखेंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं मैं दोनों को कनेक्शन कर दिया हूँ दोस्तों। एकदम केयरफुली करेंगे क्योंकि स्मार्ट बोर्ड है दोस्तों, तो थोड़ा प्रॉब्लम होता है। और इसके बारे में दोस्तों मैं तो ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, यानी कि अभी तो बता रहा हूँ, लेकिन हम साउंड प्रॉब्लम को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि हमारा बोर्ड से रिलेटेड यानी कि साउंड आईसी का फॉल्ट है, या स्पीकर ख़राब है, या फिर हमारा मेन चिप से प्रॉब्लम आ रहा है, इसके रिलेटेड मैं दोस्तों वीडियो बना लिया हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे चैनल में आप जाके इसको देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इतना कनेक्शन कर दिया हूँ, अब हमारा टीवी एकदम ओके हो गया। मैं आपको अभी चालू करके दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये MI 43, 42, 32 और मेरा 55, ठीक है, ये सब में दोस्तों ये एक ही प्रकार का बनावटी आता है, और एक ही हमारा ये जो चिप आईसी है हमारा साउंड आईसी, वो सेम नंबर के लगते हैं। ठीक है, सेम नंबर के लगते हैं। तो आइए दोस्तों, इसको कनेक्शन तो कर दिया मैंने, अब इसको थोड़ा मैं फिट कर देता हूँ। फिट करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों। ठीक है, हाँ दोस्तों, इसको मैंने थोड़ा स्क्रू दो मार दिया है। उसके बाद पेन ड्राइव लगा के, यहाँ पर आप देख सकते हैं पेन ड्राइव लगा के
मैं इसको कनेक्शन किया हूँ जैसे मैं बताया आपको। और दोस्तों साउंड दोनों में आ रहा है, मैं आपको थोड़ा माइक निकाल के दिखाता हूँ आपको, आप सुनेंगे दोस्तों। थोड़ा सा साउंड में दोस्तों कम रखा है, यहाँ से मैं जैसे बढ़ाता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं साउंड हमारा थोड़ा तेज हो गया है। ठीक है, मैं थोड़ा इसको कम कर देता हूँ, थोड़ा ऊपर उठाना। हाँ तो ठीक है दोस्तों। और मैं एक चीज़ और बता देता हूँ दोस्तों, इसमें हमारा यूट्यूब भी चलेगा। यूट्यूब चलाने से भी हमारा साउंड आएगा, HDMI से भी साउंड आएगा हमारा, और AV से भी दोस्तों ये साउंड आएगा। ठीक है दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और बहुत ज़्यादा हेल्पफुल मिला होगा दोस्तों। ज़्यादातर हमारे टेक्नीशियन भाई फंस जाते हैं, क्योंकि दोस्तों सेम IC डाल के रेडी करना सेट को दोस्तों वो कोई बड़ी चीज़ नहीं है। हम कोई चीज़ को मॉडिफाई करके बनाएं, ठीक है, तो वो चीज़ हमारा एक इंजीनियर का पहचान होता है। ठीक है दोस्तों, मैंने भी 3-4 दिन वेट किया ये IC का, सेम IC का मुझे मिला नहीं दोस्तों। और मेरे पास कोई स्क्रैप का बोर्ड नहीं था। अगर आपके पास स्क्रैप का बोर्ड है तो अच्छी बात है, लेकिन कई टेक्नीशियन भाई लोग के पास नहीं होता है, तो इसलिए मैं आपको ये वीडियो बना के समझाने का कोशिश किया हूँ। ठीक है दोस्तों, तो चैनल में अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलना यार। ठीक है, और मुझे सपोर्ट करें दोस्तों। ठीक है, और तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छा सा टॉपिक लेके। ठीक है, तो थैंक यू फ्रेंड्स।